हेलो। नमस्कार नमस्कार। पेपर कैसे बनाना है सुन लो। देखो, यूपीएससी, एसएससी, बैंकिंग और यूपी ट्रिपल एससी, इन सबके क्वेश्चन को 1:2:3:4 के अनुपात में मिला के यूपीपी का पेपर बना दो। हाँ, जो लड़का पढ़ के आया हो वो क्वेश्चन पूछो ही मत। मेंटल एबिलिटी हटाओ, यूपी के हटा दो। और एक काम करो ना, यूट्यूब पर जितनी वीडियो है जिसमें लिखा है कि यही वाला क्वेश्चन आएगा, ये वाली मैराथन देख लो, सिलेक्शन पक्का, देखो तुम, और वो क्वेश्चन आना ही नहीं चाहिए। कांपे लड़के से थर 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 थर, और उसके साथ साथ ही झुट्टे मास्टर भी कांपे। हाँ, लग जाओ। चलो ठीक है। हाँ, प्रणाम प्रणाम।